मुख्यमंत्री सभा में सदन में एक प्रस्ताव लेकर के आए थे जब ये कृषि के 3 काले कानून बने थे और हम जब इसका विरोध कर रहे थे, हम इस पे जब चर्चा चाहते थे कि इस पे चर्चा हो, तो मुख्यमंत्री सभा में एक प्रस्ताव लेकर के आए थे और कहने लगे थे कि इस पे चर्चा करवा लो। उस दिन ये कांग्रेस के साथी तो चर्चा करने के बजाय वॉकआउट करके चले गए थे, लेकिन उस प्रस्ताव में आप 2 लाइन लिख करके लाए थे और कहा था सरकार की तरफ से कि जो कानून बनाए गए हैं तीनों, जो इसके पक्ष में है वो इसके पक्ष में आज अपना मत कर लेगा, जो इसके खिलाफ है वो इस पर चर्चा कर लेगा। और जब उसके ऊपर चर्चा हो रही थी, जब वो प्रस्ताव लाया गया था और प्रस्ताव जब पास कराया गया था, तो केवल और केवल सत्ता पक्ष के लोग थे जो उसके पक्ष में थे। लेकिन केंद्र की सरकार ने, उस दिन मुख्यमंत्री ने यहां सदन में एक बात कही थी, मुझे आज भी अच्छी तरह से याद है। मुख्यमंत्री कह रहे थे कि ये जो कानून बने ये कानून रद्द नहीं होंगे, ये कानून रहेंगे रहेंगे रहेंगे। 3 बार उसने ठोक के ये बात की थी। मुख्यमंत्री है नहीं, होते तो मैं पूछता कि जो बात आपने कही थी, इस प्रधानमंत्री ने तो आपसे पूछा नहीं भी तैने अपनी विधानसभा में क्या कहा था और मुझे आज क्या फैसला लेना पड़ रहा है। आज वो तीनों काले कानून वापिस हो गए। आज किसान जो है, जो लगातार 1 वर्ष से बॉर्डर पे बैठ करके आंदोलन कर रहा था, जिसने इस केंद्र की सरकार को मजबूर कर दिया और सरकार ने सरेंडर किया उनके आगे और माफी मांगी प्रधानमंत्री ने कि मुझसे कहीं गलती हो गई थी, जिसकी वजह से 1 वर्ष तक किसान को जो है आंदोलन करना पड़ा। मैं मुख्यमंत्री से यह जानना चाह रहा था, आज मुख्यमंत्री है नहीं तो मैं पार्लियामेंट अफेयर मिनिस्टर बैठे इनसे पूछना चाहूंगा कि जो प्रस्ताव आप लेकर के आए थे, जो प्रस्ताव आपने यहाँ पे रखा था, जिस प्रस्ताव पे आपने ये कहा था कि कृषि के तीनों कानून जो है हम इसके ऊपर मोहर लगा रहे हैं कि ये कानून जो कितने रहेंगे, तो आपने प्रस्ताव पास किया था, अब कानून वापिस हो गए, क्या वो प्रस्ताव वापिस लोगे या उस प्रस्ताव को जो करते हो? प्रधानमंत्री ने क्लियर किया उस बात को। प्रधानमंत्री ने कहा कि किसानों के हित के लिए मैं कानून लेके आया था, लेकिन राष्ट्र हित में मैं कानूनों को वापस ले रहा, क्योंकि जिस प्रकार का आपने माहौल बना दिया था वो देखते राष्ट्र हित में कानून वापस लिया। एक मिनट आप सुन के देख लो दोबारा। 1 मिनट मैं पूछ लेता हूं इससे। आप ये कहते हो कि प्रधानमंत्री ने ये कहा था कि मैं किसान के हक के लिए कानून बना रहा हूं। आप ये कह रहे हो कि प्रधानमंत्री ने यह कहा था कि मैं किसानों के हक के लिए कानून बना रहा हूं, तो फिर उस प्रधानमंत्री ने 1 वर्ष के बाद वो कानून वापिस क्यों लिए? फिर तो वो कानून जो के त्यों लागू रहने चाहिए थे। बहुत सारे लोग ऐसे कहा करते थे कानून कभी वापिस नहीं हुआ करते थे, कहते थे कि कानून में संशोधन हो सकता है। जी खत्म करिए। आज वो लोग कहाँ हैं जो इस तरह की बात कहते थे? आज उन लोगों से पूछो तो सही एक बारी कि तुम अपनी जबान पे खड़े हो कि नहीं खड़े हो? आप लोगों ने जब सरेंडर कर लिया तो उस प्रस्ताव को भी आपको वापस लेना चाहिए। 2 लाइन का प्रस्ताव मैं लेकर के आता हूं कि सरकार जो प्रस्ताव लेकर के आई थी उस प्रस्ताव को वापस ले। धन्यवाद। मुख्यमंत्री इस बात के लिए आज फिर माफी मांगे सदन। धन्यवाद। मैं गलत प्रस्ताव लेकर के आया था, श्री बलबीर सिंह जी, प्रस्ताव को मैं वापस लेता हूँ। 1 मिनट सिर्फ, 1 मिनट की बात, 5 मिनट हो गए, बात थोड़ी है। आपने सबके लिए समय बराबर है। नहीं, सबके लिए समय बराबर है। मुझे अपनी बात समाप्त करनी थी। नहीं, बात करिए। 1 मिनट की बात कहूंगा। समय 1 मिनट की बात है। नहीं, समय हो गया ना। 1 मिनट तो सुन ले, क्या दिक्कत है? हाँ, बोलिए। आप स्पीकर साहब सुनो, जो आज जो कानून वापिस हो गए, जिस तरह से आज ये कहा गया सरकार की तरफ से कि हम मुकदमे वापिस लेंगे, अच्छी बात है। मुकदमे सरकार को वापिस लेने चाहिए, क्योंकि उनके गलत फैसले की वजह से ही मुकदमे दर्ज हुए थे। जहां मुकदमे वापिस हो वहां उनको मुआवजा मिले, और मुआवजे के साथ साथ इस सदन के अंदर जो 715 किसान हरियाणा की भूमि पे शहीद हुए उनके लिए स्मारक बनाए जाएं, और उसके साथ साथ उनके नाम भी उन शहीदों की श्रेणी में जोड़े जाएं। धन्यवाद बलबीर सिंह। उम्मीद करूंगा कि मुख्यमंत्री इसके ऊपर जरूर कोई ना कोई ठीक फैसला लेंगे।